नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको केदारनाथ बाबा के जस्ट पीछे वाली पहाड़ी से वहाँ का व्यू दिखा रहे हैं। वह बहुत ही सुंदर नज़ारा है यहाँ का। यही वो जगह है जहाँ से 2013 में बहुत ही ख़तरनाक आपदा आई थी। यहाँ से सारी मिट्टी बह चुकी है, बड़े बड़े पत्थर बह चुके हैं। अब यहाँ रह गया है तो बस कुछ पत्थर, बालू, ये सब रह गए हैं। उसके बावजूद भी यहाँ बहुत ही सुंदर अद्भुत फूल उगते हैं, कुछ जंगली फ्रूट्स उगते हैं। उनमें से कुछ खाने योग्य हैं, कुछ को नहीं खाना चाहिए, जो जानलेवा भी हो सकते हैं।